Hello everyone, welcome to our channel Vikas Academy. In this video, I am going to start current affairs of 13th May 2022. But before starting this session, if you have not subscribed our channel, then subscribe it and press the bell icon for further notifications. So let's start with first question. On which date National Technology Day is observed across the nation? इसका राइट आंसर है सी, दैट इज मई 11। और नेशनल टेक्नोलॉजी डे का पर्पस है टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट्स को सेलिब्रेट करना और इसी के साथ साइंटिस्ट एंड रिसर्चर्स के कॉन्ट्रीब्यूशंस को भी सराहना। और 11 मई को ये नेशनल टेक्नोलॉजी डे इसलिए ऑब्जर्व किया जाता है क्योंकि इसी दिन 1998 में ऑपरेशन शक्ति नाम के पोखरण न्यूक्लियर टेस्ट को लॉन्च किया गया था। और इसकी 2022 की थीम है इंटीग्रेटेड अप्रोच इन साइंस एंड टेक्नोलॉजी फॉर सस्टेनेबल फ्यूचर। और इसकी जो दूसरी थीम है ये बनाई है टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड ने। सो इसकी थीम है प्रगति प्रमोटिंग एवेन्यूज फॉर ग्रोथ through technological innovations. So, on May 11, National Technology Day is observed across the nation. So now move on to the next question. Who among the following has been appointed as President of Confederation of Indian Industry? इसका राइट आंसर है बी, दैट इज संजीव बजाज। संजीव बजाज जो कि बजाज फिनसर्व लिमिटेड के चेयरमैन एंड एमडी है और अभी इन्हें कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के प्रेसिडेंट के लिए अपॉइंट किया गया है फॉर 2022 to 23 tenure. So, Sanjeev Bajaj has been appointed as the President of Confederation of Indian Industry. और ये रिप्लेस करेंगे मिस्टर टी.वी. नरेंद्रन को। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Who among the following has been named as new Prime Minister of Sri Lanka? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज रानिल विक्रमसिंघे। सो अब तक की श्रीलंकन हिस्ट्री में फॉर द फर्स्ट टाइम कोई फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर रीअपॉइंट होने जा रहे हैं और इनसे ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि इकोनॉमिक क्राइसिस के चलते जो सिविल अनरेस्ट वहाँ पर हो रहा है उसे ये रिजॉल्व करे और इकोनॉमिक क्राइसिस को भी जल्द से जल्द ख़त्म करे। और रानिल विक्रमसिंघे रिप्लेस करेंगे महिंदा राजपक्सा को। महिंदा राजपक्सा जो कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है और इन्होंने अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले ही रिज़ाइन किया है। सो श्रीलंका के प्रेसिडेंट है गोटाबाया राजपक्सा। सो रानिल विक्रमसिंघे हैज़ बीन नेम्ड एज द न्यू प्राइम मिनिस्टर ऑफ श्रीलंका। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सेकेंड ग्लोबल कोविड समिट 2022 इज कंडक्टेड ऑन विच डेट? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज मई 12। और ग्लोबल कोविड समिट का एम है कोविड-19 के कंटिन्यूस चैलेंजेस के लिए न्यू एक्शंस लॉन्च करना एंड also build a stronger global health security. So, at the invitation of US President, that is Joe Biden, our Indian Prime Minister Narendra Modi will participate in this global COVID summit. And there are many other participants are the co-hosts of the second global COVID summit. So, second global COVID summit 2022 is conducted on May 12 और इसकी 2022 की थीम है Preventing Pandemic Fatigue and Prioritizing Preparedness. So now move on to the next question.
SpiceJet in association with which entity launched co-branded credit card? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज एक्सिस बैंक। और ये को ब्रांडेड क्रेडिट कार्ड 2 वेरिएंट्स में अवेलेबल रहेंगे, जैसे कि स्पाइसजेट एक्सिस बैंक वोएज एंड वोएज ब्लैक। ऐसे 2 वेरिएंट्स में ये क्रेडिट कार्ड अवेलेबल रहेंगे। देन ये जो भारतीय एक से लाइफ इंश्योरेंस है, इन्होंने एक फाइनेंशियल लिटरेसी कैंपेन लॉन्च की है और इस कैंपेन का नाम है इंस्पायर का इंस्पायर, और इसके बाद HE लगाया गया है और रुपी का सिंबल लगाया गया है। दिस इज द टाइटल ऑफ दिस फाइनेंशियल लिटरेसी कैंपेन, इंस्पायर HE rupees. So SpiceJet in association with Axis Bank launched co-branded credit card. तो हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। इंटरनेशनल प्लांट हेल्थ डे 2022 is celebrated on which date across the globe? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज May 12। और इंटरनेशनल प्लांट हेल्थ डे का एम है टू क्रिएट अवेयरनेस अबाउट प्लांट, टू प्रोटेक्ट देम सो दैट वो हमें क्लाइमेटिक फैक्टर्स इम्प्रूव करने में और इकोलॉजिकल बैलेंस को बनाने में यूज़फुल हो। और यूनाइटेड नेशंस ने 2020 में यूनाइटेड नेशंस ने 2020 को इंटरनेशनल ईयर ऑफ प्लांट हेल्थ ईयर डिक्लेयर किया था। मतलब इंटरनेशनल ईयर प्लांट हेल्थ ये 2020 को डिक्लेयर किया था। सो इंटरनेशनल प्लांट हेल्थ डे 2022 इज सेलिब्रेटेड ऑन May 12। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Who among the following is the first president of Ukraine who passed away recently? इसका राइट आंसर है बी, दैट इज लियोनिड क्रावचुक। और ये जो पंडित सुखराम जी थे, ये फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर एंड वेटरन पॉलिटिशियन थे। वो passed away recently and also he was animal husbandry minister. So Leonid Kravchuk was the first president of Ukraine who passed away recently. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Which of the following country elected as chair of the Association of Asian Election Authorities for 2022 to 24? इसका राइट आंसर है बी, मतलब इंडिया। सो ये मीटिंग मनीला फिलीपाइंस में हो रही है और फिलीपाइंस ये करंट चेयर है एशियन इलेक्शन अथॉरिटीज़ की। सो इसमें इंडिया से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के 3 मेंबर्स रहेंगे और ये इंडियन 3 मेंबर टीम विल लेड बाय नीतीश व्यास जो कि डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर है। सो इंडिया has been elected as the chair of the Association of Asian Election Authorities for 2022 to 24. तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Recently, who among the following conferred with Special Bangla Academy Award? इसका राइट आंसर है ए, दैट इज ममता बनर्जी। और ये अवार्ड साहित्य अकेडमी ने लॉन्च किया था और ममता बनर्जी को ये अवार्ड उनके लिटरेरी वर्क के लिए दिया जा रहा है। और इसी के साथ इनकी बुक कविता बीतान
इस बुक के लिए भी ये अवार्ड दिया जा रहा है और इस बुक में बेस्ट राइटर्स को ट्रिब्यूट पे किया है। और इस अवार्ड को 2020 में लॉन्च किया गया था कोलकाता बुक फेयर में। और इस बुक में कविता बीतन, इस बुक में 946 poems included है। So recently Mamta Banerjee conferred with Special Bangla Academy Award। तो हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। Now let's see what actually चारा बिजाई योजना। तो ये चारा बिजाई योजना हरियाणा के एग्रीकल्चर मिनिस्टर मतलब जयप्रकाश दलाल जी ने ये लॉन्च की है। और इस स्कीम का पर्पस है टू प्रोवाइड फाइनेंशियल असिस्टेंस ऑफ ₹10,000 पर एकड़ टू फार्मर्स। और ये फाइनेंशियल असिस्टेंस फार्मर्स को डायरेक्टली देने के बजाय फार्मर्स के बैंक अकाउंट्स में ये फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड किया जाएगा फॉर सप्लाइंग फॉडर टू काउ शेड्स एंड ऑल्सो टू एड्रेस फॉडर शॉर्टेज। और also to reduce subsidy burden of diammonium phosphate क्योंकि इसकी कॉस्ट ज़्यादा है अराउंड 3,800। सो इसका सब्सिडी बर्डन कम करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है। और हरियाणा के गवर्नर है मिस्टर बंडारू दत्तात्रेय। सो दिस इज़ व्हाट चारा बिजाई योजना। तो ये थे आज के हमारे 13 मई 2022 के करंट अफेयर्स। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे। थैंक यू।